What sharks fight to another fish? शार्क्स समुद्र के राजा अपने स्वतंत्रता के लिए लड़ते हैं। वे जब भी आतंक महसूस करते हैं, युद्ध करते हैं। अन्य मत्स्य उनके सामर्थ्य को चुनौती देते हैं और शार्क्स उन्हें भगा देते हैं। यह उनके जीवन का हिस्सा है। शार्क्स अपनी प्रजाति के लिए भी लड़ते हैं। वे अपने आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए अन्य मत्स्य को दूर करते हैं। यह ढेर सारी शार्क्स की प्रजातियों में देखा जाता है। वे सभी अपने आप में विशिष्ट हैं।